नमस्कार दोस्तों। तो आज हम देखेंगे अबाउट हार्ट साउंड्स। चलिए। दीज आर प्रोड्यूस्ड बाय क्लोजिंग ऑफ हार्ट वेल्व। हार्ट वेल्व जब बंद होता है तभी हमें हार्ट हार्ट साउंड्स सुनाई देते हैं। नॉर्मली 4 साउंड्स रहते हैं बट स्टेथोस्कोप में ओनली 2 साउंड्स हमें सुनाई देते हैं, लब एंड डब। फर्स्ट एंड सेकंड साउंड हमें सुनाई देते हैं। इसको ही हम क्लासिकल हार्ट साउंड और नॉर्मल हार्ट साउंड्स कहते हैं। ये जो भी मैंने अंडरलाइन किया है ये सब एमसीक्यूज है, आप लोग ये नोट डाउन करिए दूसरे बुक में। तो 4 हार्ट साउंड्स रहते हैं, S1, S2, S3, S4। S1 जब AV वाल्व्स क्लोज होते हैं तभी सुनाई देता है। 0.10 एंड 0.17 सेकंड सुनाई देता है। ये फर्स्ट होता है लब। और S2 में ये सेमी लूनार वॉल्व जब क्लोज होता है तभी ये सुनाई देता है। ये 0.10 टू 0.14 सेकंड सुनाई देता है। ये है डब। लब एंड डब ये दोनों ही सुनाई देते हैं नॉर्मली। और S3 और S4 कोई डिफेक्ट है तो ये दोनों सुनाई देते हैं। S3 को हम वेंट्रिकुलर गैलोप भी बोलते हैं। कब सुनाई देता है? हार्ट फेलियर में और वेल्वुलर रिगर्गेशन में सुनाई देता है। और जो पेशेंट बिलो 30 ईयर्स है तो ये नॉर्मल है, उनको भी ये सुनाई दे सकता है। और S4 इसे हम एट्रियल गैलोप बोलते हैं। ये कभी सुनाई देता है? कार्डियक हाइपरट्रोफी है तो सुनाई देता है। अब नॉर्मल हार्ट साउंड्स लाइक क्लिकिंग, रशिंग और गर्गलिंग है तो, वेल्वुलर डिसीज रहे तो सुनाई देते हैं, लाइक वेल्वुलर स्टेनोसिस, इनकम्पिटेंस, सेप्टल डिफेक्ट एंड वेस्कुलर डिफेक्ट। तो इतना ही। ये सब इंपॉर्टेंट है, आप लोग अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।